अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए 50 वोल्ट से जो 220 स्टेबलाइज़र बनाते हैं, आज वो स्टेबलाइज़र लेकर आए हैं। उसमें कोई फॉल्ट हो गया था कि 100 पर जो है 220 बराबर नहीं कर रहा था, 100 से ज़्यादा जो था तो उसका ट्रांसफार्मर शोर कर रहा था। तो अभी इसको मैं आपको चेक कराता हूँ। तो दोस्तों, वीडियो को आखिर तक देखें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दोस्तों, उससे ये होगा कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहेगी और आप उससे कुछ फ़ायदा उठा सकते हैं और हमें बहुत खुशी होती है। तो दोस्तों, ये देख रहे हैं, ये आईसी सर्किट थी जिसको मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी, जिसमें आईसी सर्किट की जगह पर दूसरी एक सर्किट लगाकर उसकी जगह पर काम कराते हैं। तो मैंने पहले भी इसके बारे में एक वीडियो बनाई थी। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, जब ये 100 से ऊपर जब बढ़ता है वोल्टेज, तो ये आउटपुट वोल्टेज जो है 300 से क्रॉस हो जाता है, लेकिन ये अप डाउन नहीं होता और वोल्टेज लेवल बराबर नहीं होता। आप देख रहे हैं, जब 100 से क्रॉस हो रहा है तो ये 300 से क्रॉस होकर जा रहा है। 100 से कम पर ये काम कर रहा था, 100 से ज़्यादा पर ये काम नहीं कर रहा था। तो इसमें कोई फॉल्ट पड़ा गया था, तो इसको हम चेक करेंगे और आपको इसको हल करने का बताएंगे। तो दोस्तों, मैं ये कहना चाह रहा था कि वीडियो को जब तक आप आखिर तक नहीं देखेंगे तब तक आपको ये फॉल्ट के बारे में मालूमात हासिल नहीं होगी। आप इसको आखिर तक देखें। आप जब इसको देखेंगे और आप अपने घर में इसको रिपेयर करेंगे तो हमें बहुत खुशी होती है। किसी दोस्त का जो अपने घर में इसको रिपेयर करके हमें बहुत खुशी होती है। तो दोस्तों, ये बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल तरीके से होती हैं। इसको आप घर में भी आप खुद रिपेयर कर सकते हैं, ये बहुत ही आसान है। ये जो रिले आप देख रहे हैं, जिस पर मैं हाथ लगा कर बता रहा हूँ, और वेरिएबल और ट्रांजिस्टर जो मैं हाथ लगा कर बता रहा था, ये 150 से 100 पर ये रिले काम करता है, तो 220 पर सही वोल्टेज अप डाउन होते हैं। दोस्तों, इसके वेरिएबल जो होते हैं ये नमी की वजह से ख़राब होते हैं, क्योंकि किसी कमरे में जब जो एयर कूलर पड़े होते हैं या वहाँ पर एयर कूलर चलते हैं या कोई नमी वाली जगह होती है, उसकी नमी की वजह से ये वेरिएबल ख़राब होते हैं। तो दोस्तों, जब ये वेरिएबल ख़राब हो जाते हैं तो रिले का अप डाउन नहीं होता और वोल्टेज कंट्रोल नहीं होते हैं या वोल्टेज बराबर नहीं करता। तो हम पहले इसका वेरिएबल चेंज करेंगे, क्योंकि ज़्यादातर इसके वेरिएबल ख़राब होते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं इसका वेरिएबल निकाल रहा हूँ और ये निकाल चुका हूँ, आपको दिखा रहा हूँ और इसमें नया वेरिएबल लगाऊंगा। दोस्तों, कोई भी सवाल हो, कोई भी मसला हो, आप कमेंट में हमसे रब्ता कर सकते हैं। हम इंशाल्लाह आपका वो मसला हल करने की कोशिश करेंगे और हमें बहुत खुशी होगी किसी दोस्त का मसला हल हो जाता है। तो दोस्तों, ये वेरिएबल मैं लगा रहा हूँ। वेरिएबल लगाने के बाद इसकी सेटिंग बराबर करेंगे। तो पहले भी मैंने सेटिंग के बारे में भी वीडियो डाली हुई चैनल में। कोई भी दोस्त को अगर देखना है तो वो चैनल सब्सक्राइब करे और उस वीडियो को देख सकता है। तो दोस्तों, ये जो आईसी सर्किट होती है, इसकी जगह पर ऐसी नहीं मिलती, ज़्यादा इलाकों में ऐसी नहीं मिलती, शहरों में। तो हम उसकी जगह पर इसमें छोटी एक 4 रिले सर्किट लगा कर इसको चला देते हैं और वो देर पा चलती है, ज़्यादा ख़राब नहीं होती। तो इसके बारे में मैंने पहले वीडियो बनाई हुई है, वो भी आप देख सकते हैं, हमारे चैनल में देख सकते हैं, वीडियो को आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने वेरिएबल लगा दिया है। अभी मैं इसकी सेटिंग शुरू करूँगा। तो दोस्तों, जो वेरिएबल हमने डाला था पहले, तो इसकी सेटिंग बराबर करेंगे, क्योंकि ये वेरिएबल नया डाला था तो इसकी सेटिंग लाजमी तौर पर हमें बराबर करनी पड़ती है। तो जब ये सेटिंग हो गई है, अभी इसके जो पुरानी सर्किट जो पहले हम लोगों ने लगाई हुई थी, अभी उसको सेटिंग देखेंगे कि उसकी सेटिंग बराबर है या नहीं। अगर नहीं है तो उसको बराबर करेंगे। तो दोस्तों, इसकी बराबर नहीं है और मैं पहला रिले सेट कर रहा हूँ। अभी पहला रिले सेट करने के बाद अभी इसको दूसरा रिले सेट करूँगा। दोस्तों, अगर वेरिएबल बराबर नहीं है तो उसको बराबर कर सकते हैं, क्योंकि ये वक्त के साथ वेरिएबल थोड़े आउट हो जाते हैं, इसको फिर बराबर करना पड़ता है। अगर इसकी सेटिंग बराबर है तो आप छेड़छाड़ मत करें, सिर्फ वही वेरिएबल जो नया डाला है उसको बराबर करें। अगर आप देख रहे हैं ब्रेक की मदद से वोल्टेज अप डाउन नहीं हो रहे हैं सही, तो आप इसको छेड़छाड़ करके बराबर कर सकते हैं।
फिर भी अगर आप चेक करें ये वेरिएबल भी सही काम नहीं कर रहे हैं तो आप इस वेरिएबल को भी चेंज कर दें। अगर सही काम कर रहे हैं तो इसको बराबर सेटिंग रख कर आप बराबर कर दें। तो मैं वापस उसी रिले को फिर सेट कर रहा हूँ। तो दोस्तों सेटिंग के बाद इसको आपको मैं चेक कराऊंगा कि ये किस तरीके से काम करता है या नहीं करता। मैं उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा और इंशाल्लाह इसकी सेटिंग भी तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है। मैं अभी आपको इसको सर्किट को नट लगाऊंगा, जो सर्किट खुली हुई है उसको नट लगा कर फिर आपको चेक कराऊंगा कि ये बराबर हुई है या नहीं हुई। तो दोस्तों ये मैंने आपको पहले कहा कि ये बराबर हो गई है। अभी इसको नट लगाऊंगा, नट लगा के इसके बाद आपको चेक कराऊंगा कि वोल्टेज बिल्कुल बराबर काम कर रहे हैं। दोस्तों सिर्फ इसका वेरिएबल का मसला था। ये बहुत ही सिंपल फॉल्ट है, बहुत ही आसान फॉल्ट है। ये आप घर में भी आप हल कर सकते हैं, लेकिन ये है कि सिर्फ आप थोड़ा बहुत आप देखेंगे, वीडियो को चेक करेंगे, उसके बाद ही आप इसको काम कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। जैसा कि आपने पहले देखा था कि 100 वोल्टेज के बाद जो आउटपुट वोल्टेज थे वो बिल्कुल ज़्यादा हाई हो जा रहे थे। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये रिले देख रहे हैं काम कर रहे हैं, अप डाउन हो रहे हैं और रिले वोल्टेज बराबर कर रहे हैं। अभी आउटपुट भी आप देख रहे हैं 220 से क्रॉस हो गए और इनपुट जो देख रहे हैं आप 220 से पीछे हो रहे हैं और आउटपुट बराबर हो रहे हैं। तो दोस्तों अभी इनपुट देख रहे हैं 50 पर हैं और 220 आउटपुट बता रहा है। जैसा कि आप देख रहे हैं इनपुट मीटर 50 पर और आउटपुट 220 बता रहे हैं। और मैं आगे करता जाऊंगा, इनपुट मीटर को आप देख सकते हैं बढ़ता जा रहा है वोल्टेज और आउटपुट मीटर बराबर वोल्टेज कर रहा है। तो दोस्तों इसमें यही फॉल्ट था। आपने देखा कि हमने फॉल्ट कैसे हल किया। तो उम्मीद है हमारी वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। आखिर तक देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपके साथ फिर हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, हमें दुआओं में याद रखिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।